Hello everyone, myself Dr. Prateek Garg. So now we are discussing about the INICET ENT questions. जो भी recently exam हुआ है INICET में, तो ENT के अंदर around 10 to 12 questions आए हैं. So we will discuss about these questions. Now to start with, the first question is types of tympanoplasty. So basically what examiner want to ask, there are 4 to 5 type of tympanoplasty. We have to match that type 1 tympanoplasty where graft is being kept, type 2 tympanoplasty graft is being kept over which structure. So 4 options de rakhe hain, as you can see in the table A, B, C, D showing the type 1, type 2, type 3 and type 4 tympanoplasty. And unke samne jo table hai wahan pe options de rakhe hain. Graft jo hai, placing the graft on the incus, on the round window, on the head of stapes, on the malleus. So we have to match the correct option. Okay. So pehle hum thoda sa type of tympanoplasty ko padh lete hain, jaan lete hain. So which are the type of the tympanoplasty? So type 1 tympanoplasty is a type of tympanoplasty, type 1 tympanoplasty where all the ossicles are intact. All ossicles intact in type 1 tympanoplasty. So look at this diagram, malleus, incus, stapes, everything is intact and graft is placed over the malleus. So graft is over the malleus. Okay, so type 1 tympanoplasty wo tympanoplasty hai jahan pe tino bones normal hai, graft malleus ke upar rakha jata hai. Type 2 tympanoplasty, if suppose malleus handle is necrosed. आप इस पिक्चर में देखो, we can appreciate the stapes completely, but malleus का खाली head है, there is no malleus handle. So suppose malleus is necrosed. Then the graft is placed over incus. So, अगर malleus का handle या ambo या whatever it is necros and incus is normal, so graft is directly placed over the incus as we can see in this picture. So, graft जो है directly incus bone को touch कर रहा है, which is known as type 2 tympanoplasty, also known as meningoincudopexy, मतलब meringo means tympanic membrane का जो graft है, वो incus के ऊपर आ रहा है. Type 3 tympanoplasty is a tympanoplasty if incus is also necrosed. Incus is absent or necrosed or whatever the pathology. So graft here is directly kept over stapes. So type 3 tympanoplasty mein kya hoga? Malleus incus dono hi necrosed hain, to graft is directly placed over the stapes bone. Agar stapes suprastructure bhi present hai, to directly we will put the graft over the head. Agar only foot plate is there of stapes, so we can use that tarp and pop. हम लोग फुट प्लेट पे टॉप या पॉप को यूज करके आफ्टर दैट वी कैन प्लेस द ग्राफ्ट. सो टाइप 3 इज बेसिकली ग्राफ्टिंग ओवर द स्टेपीज. टाइप 4 टिम्पेनोप्लास्टी में क्या होता है, यू कैन सी द ग्राफ्ट इज ओवर विच पार्ट. सो दिस पार्ट, ये जो ऊपर वाला जो है दिस इज ओवल विंडो, नीचे वाली जो विंडो है दिस इज राउंड विंडो. ओके, एग्जैक्टली परफेक्टली डायग्राम नहीं दिया गया, बट आई विल एक्सप्लेन व्हाट इज हैपनिंग इन टाइप 4. टाइप 4 टिम्पेनोप्लास्टी में क्या होता है, ग्राफ्ट जो होता है इज प्लेस्ड ओवर राउंड विंडो एंड यूस्टेशियन ट्यूब. मतलब जो हमने ग्राफ्टिंग की वो राउंड विंडो और यूस्टेशियन ट्यूब को कवर करते हुए ग्राफ्ट आ गया. एज यू कैन सी हियर, राउंड विंडो को कवर किया, इसको किया. ओवल विंडो जो है, ओवल विंडो इट इज कैप्ट ओपन, मतलब ग्राफ्टिंग इज डन ओवर द राउंड विंडो एंड द यूस्टेशियन ट्यूब. एंड ओवल विंडो जहां पे स्टेपीज फुटप्लेट होती है, दैट इज कैप्ट ओपन, मतलब उसमें कोई ग्राफ नहीं है. क्यों रखते हैं ऐसा, ताकि फेज डिफरेंस मेंटेन हो. सपोज मेरी साउंड वेव आ रही है, साउंड इज ट्रेवलिंग लाइक दिस, तो राउंड ओवल विंडो पे कोई ग्राफ नहीं है, तो साउंड विंडो डायरेक्टली ओवल विंडो, साउंड वेव्स जो है डायरेक्टली ओवल विंडो जो स्टेपीज फुटप्लेट उसको हिट करेगी, वहां से होती हुई राउंड विंडो में जाएगा. राउंड विंडो पे ग्राफ्टिंग है तो फेज डिफरेंस मेंटेन रहेगा. साउंड डायरेक्टली दोनों विंडो को अगर ओपन रख देंगे तो डायरेक्टली उनको हिट करेगी, तो फेज डिफरेंस कांट बी मैनेज्ड. सो
In typhoid embolioblasty, graft is placed over the round window and eustachian tube and oval window is capped open. That is type 4. Type 5 is fenestration surgery. आजकल यूज नहीं लेते हैं, बट इसमें बेसिकली क्या होता है, जो लेटरल सेमी सर्कुलर कैनाल है हम उसी में एक विंडो बना देते हैं. Window is made. Why? If suppose there is autosclerosis, foot plate hill ही नहीं रही है, बिल्कुल भी mobility नहीं, extensive autosclerosis है. So what we can do the type 5 tympanoplasty, जिसमें हम lateral semicircular canal की outer bony wall हटा दी, उसका जो membranous labyrinth है, can directly expose to the middle ear. So that is known as fenestration surgery. इस surgery में fistula test will be positive. Okay? So basically what we have to remember is five type of tympanoplasty. So हमने क्या डिस्कस किया है? Type 1 tympanoplasty में graft का रख रहे थे directly over the malleus because all the ossicles are normal. So placing the graft on the malleus. So A is option number 4. Type 2 tympanoplasty में we're putting the graft over the incus. Over incus. So B is option 1. That is first line of this. ठीक है? Type 3 tympanoplasty. Type 3 tympanoplasty में incus भी रोड था, graft कहाँ जा रहा था? Directly over stapes. So C is third option. ठीक है? And type 4 tympanoplasty में क्या बचा? Placing the graft over the round window. तो D is option number 2. Okay? अब देखो चारों में से कौन सा पहला सजेस्ट कर रहा है? A4, B1, C3, D2. So A seems to be the correct answer. Clear? Very simple. Question based on the tympanoplasty. Now, OAE is not available. In a given condition, agar autoacoustic emissions ya OAE jo machine hai, that is not available, which is the other screening test that can be done? Ab char option diye gaye hain, Barra, tympanometry, audiometry and tuning fork test. So firstly, let me tell you directly, tuning fork test, audiometry, tympanometry, they are not used for the screening. क्यों नहीं यूज करते हैं? क्योंकि ऑडियोमेट्री टिम्पेनोमेट्री से हियरिंग थ्रेशोल्ड, कितना हियरिंग है, कितना परसेंट सुन सकता है मिड ईयर में, क्या पता है, वो हम डिटेक्ट करते हैं. सो दीज आर नॉट स्क्रीनिंग टेस्ट. Why these are not screening tests? What is the other reason? Firstly, OAE. OAE is detecting the cochlear function. Autoacoustic emission generally जो outer hair cells होते हैं cochlea में, वहां से emit होते हैं और उसी की हम लोग उसी चीज को measure करते हैं. तो OAE में basically we are checking for the cochlear pathology, checking for the cochlear function. Okay, so चार जो option है, आप देखो only Barra is the option which can detect the cochlear and retrocochlear function. Understood? तो पहला तो correct answer इसमें जो है, the correct answer is Barra. Now I am telling you why Barra is the correct answer. पहली चीज तो OA अगर अवेलेबल नहीं है तो OA का फंक्शन क्या था, हमें बेसिकली उसके फंक्शन को तो पूरा करना है ना. अगर वो अवेलेबल नहीं है तो उससे जो पता चल रहा है वो हमें पता करना है. सो OA इज बेसिकली शोइंग द कॉक्लियर फंक्शन. सो आउट ऑफ ऑल दिस फोर ऑप्शन ओनली द Barra इज द वन टेस्ट विच कैन डिटेक्ट द कॉक्लियर और रेट्रोकॉक्लियर पैथोलॉजी. सेकेंड ऑप्शन, हम लोग Barra के अंदर पढ़ते थे जो नियोनेट्स है आईसीयू में, या एल्डरली पेशेंट है आईसीयू में, कोई भी हो, एज ग्रुप इस क्वेश्चन में मेंशन नहीं है, इसलिए या तो नियोनेट्स है या एल्डरली पेशेंट है जो भी आईसीयू में, उनके लिए बेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट इज Barra. नॉर्मली स्क्रीनिंग टेस्ट बेस्ट होता है ओई, लेकिन अगर कोई न्यूबॉर्न बेबी है जो कि आईसीयू में चला गया, कोई एल्डरली आईसीयू में चला गया, फॉर देम ओई प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होता कई बार, तो उनके लिए Barra इज द बेस्ट स्क्रीनिंग टेस्ट. हमने पढ़ा है Barra कैन बी यूज फॉर द स्क्रीनिंग टेस्ट. ओके, सो अगर वो अवेलेबल नहीं है तो विच अदर स्क्रीन टेस्ट कैन यूज Barra. दो रीजन बताए मैंने. पहला रीजन है Barra से भी कॉक्लियर फंक्शन पता चलता है जो कि OA का फंक्शन होता है. सेकंड चीज हम ऑलरेडी पढ़ते हैं Barra जो दैट कैन बी यूज फॉर द स्क्रीनिंग टेस्ट इन नियोनेट्स एंड आईसीयू और एल्डरली. थर्ड थिंग,
अब कोई भी स्क्रीनिंग टेस्ट होगा उसका एक बेसिक फंडा होता है, स्क्रीनिंग टेस्ट शुड बी ऑब्जेक्टिव। कोई भी स्क्रीनिंग टेस्ट पेशेंट के रिस्पॉन्स पर डिपेंड नहीं होना चाहिए। पेशेंट बोलेगा सुन रहा है हाँ, नहीं सुन रहा ना। तो अब आप देखो ऑडियोमेट्री और टोनिक फॉक टेस्ट बोथ आर सब्जेक्टिव टेस्ट। सब्जेक्टिव टेस्ट का मतलब है दोनों के दोनों टेस्ट जो है सब्जेक्ट के रिस्पॉन्स पर डिपेंड करें। ट्यूनिंग फॉक रखेंगे, पेशेंट बोल रहा है ज्यादा सुन रहा है कम सुन रहा है, सो डिपेंडिंग ऑन द सब्जेक्ट। सो ऑडियोमेट्री ट्यूनिंग फॉक बोथ आर सब्जेक्टिव टेस्ट विच कांट बी यूज्ड फॉर द स्क्रीनिंग, क्योंकि स्क्रीनिंग में अगर वो कुछ झूठ बोलेंगे तो हमें पता ही नहीं चलेगा, फॉल्स रिपोर्टिंग हो सकती है। नाउ ये जो तीन टेस्ट है स्क्रीनिंग टेस्ट क्यों नहीं, आप देखो टिम्पेनोमेट्री ऑडियोमेट्री ट्यूनिंग फॉक टेस्ट, ये तीनों ही टेस्ट जनरली मिडल ईयर के फंक्शन के लिए यूज किए जाते हैं, मिडल ईयर पैथोलॉजीज। जिसमें टिम्पेनोमेट्री तो खासकर मिडल ईयर के प्रेशर और टिम्पेनिक मेम्ब्रेन की मोबिलिटी के लिए, ऑडियोमेट्री से हम थोड़ा बहुत सेंसरी न्यूरल हियरिंग लॉस का आइडिया लगा सकते हैं, लेकिन मेनली जो ऑडियोमेट्री ट्यूनिंग फॉक टेस्ट टिम्पेनोमेट्री दीज आर फॉर द एक्सटर्नल ईयर मिडल ईयर डिफॉर्मिटी मेनली। अगर कोई इनर ईयर की पैथोलॉजी आती है, अगर सेंसिनर हियरिंग लॉस आता है तो मोर प्रिसाइजली वी गो फॉर ओएई और बैरा टेस्ट और सब अदर टेस्ट लाइक स्पीच ऑडियोमेट्री और एटसेट्रा। तो अगर ओएई अवेलेबल नहीं है तो अदर स्क्रीनिंग टेस्ट, इन चार ऑप्शन में 100% बैरा इज द करेक्ट आंसर। द रीजन बीइंग बैरा इज ऑलरेडी यूज्ड इन स्क्रीनिंग इन यूनिट्स, सो इट इज अ टाइप ऑफ स्क्रीनिंग टेस्ट। सेकेंडली बैरा कैन शो द कॉक्लियर फंक्शन, कॉक्लियर पैथोलॉजी, सो इट कैन रिप्लेस द ओएई फंक्शन। थर्डली बैरा इज एन ऑब्जेक्टिव टेस्ट। फॉर एनी स्क्रीनिंग टेस्ट, टेस्ट शुड बी ऑब्जेक्टिव टाइप, ठीक है। थर्ड ये ऑप्शन है। नाउ लुक आउट एट द अदर ऑप्शन, रेस्ट ऑफ ऑल द ऑप्शन दे आर नॉट एट ऑल स्क्रीनिंग टेस्ट। जो भी ट्यूनिंग फॉक, ऑडियोमेट्री, टिम्पेनोमेट्री, दे कांट बी यूज फॉर द स्क्रीनिंग। क्यों नहीं यूज करते, क्योंकि सपोज इफ देयर इज मिडल ईयर पैथोलॉजी, अगर कोई परफोरेशन है, अगर कोई डिस्चार्ज आ रहा है, सी एस ओ एम है, एस ओ एम है, एस ओ एम, ए एस ओ एम है, या सीरोसोटाइटिस मीडिया, वट एवर इट इज, सो हम लोग डायरेक्टली वी कैन सी बाय द ऑटोस्कोप, वी कैन सी बाय द एंडोस्कोप, हम डायरेक्टली ऑटोस्कोप से एक्सटर्नल ईयर मिडल ईयर को देख सकते हैं। तो देयर इज नो नीड टू डू दीस टेस्ट फॉर द स्क्रीनिंग पर्पस। स्क्रीनिंग के लिए तो हम डायरेक्टली वी विल एग्जामिन, और अगर हमें कोई पैथोलॉजी डाउट लग रहा है देन वी विल चेक कि कितना उसको डिफॉर्मिटी, कितना उसको सुनाई नहीं दे रहा। सो बेसिकली हियरिंग थ्रेशोल्ड के लिए हम लोग बाकी टेस्ट यूज कर रहे हैं। ओके, सो दीज ऑल टेस्ट लाइक ऑटोमेट्री ट्यूनिंग फॉक, जो कि मिडल ईयर एक्सटर्नल ईयर की पैथोलॉजी के साथ डील करते हैं, दे आर नॉट यूज फॉर स्क्रीनिंग, क्योंकि वहां पर जहां पर इनकी नीड होती है वहां पर वी कैन डायरेक्टली लुक बाय द ऑटोस्कोप और एंडोस्कोप। अगर इनर ईयर में पैथोलॉजी है उन्हीं के लिए हमें स्क्रीनिंग की जरूरत पड़ती है, लाइक द ओई और बैरा। ओके, एंड आउट ऑफ दिस फोर ऑप्शन बैरा इज द आंसर। वेरी सिंपल, लॉजिकली अगर हम सोचे तो वी कैन इजीली आंसर दिस। थर्ड क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन को आगे एक्सटेंड किया एग्जामिनर ने, विच टेस्ट विल यू कंबाइन व्हेन ओएई आर एब्सेंट इन ए पेशेंट। यहां पे भी ओएई एब्सेंट हो रहे हैं तो कौन से टेस्ट कंबाइन हम करेंगे। अगेन ओएई इज यूज फॉर द कॉक्लियर फंक्शन एंड ओएई एक तरह का ऑब्जेक्टिव टेस्ट है। ओके, सो जब भी ओए एब्सेंट होगा प्योर टोन ऑडियोमेट्री और टिम्पेनोमेट्री, जो दो ऑप्शन है जो कि एक्सटर्नल मिडल के बताते हैं, दे कांट बी कंबाइंड, उनकी नीड ही नहीं होती। सो फर्स्ट ऑप्शन आर एब्सोल्युटली रॉन्ग। अगर ओए एब्सेंट है तो हमें, अगर किसी बच्चे में या किसी पेशेंट में ऑटोकॉस्टिक एमिशन नहीं आ रहा, मतलब कॉक्लिया में कुछ ना कुछ पैथोलॉजी हुई है, तो हमें मिडल ईयर की पैथोलॉजी का कुछ नहीं करना, वो हम ऑटोस्कोप से देख सकते हैं। ठीक है, सो प्योर टोन ऑडियोमेट्री टिम्पेनोमेट्री आर इनकरेक्ट। अदर टू ऑप्शन आर फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री एंड स्पीच ऑडियोमेट्री। अभी होता क्या है थोड़ा सा ये देख लेते हैं, व्हाट इज फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री। फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री में क्या होता है, जनरली जो बच्चा होता है उसके आजू बाजू में दो लाउड स्पीकर रख दिए जाते हैं और एक बार में एक लाउड स्पीकर से साउंड प्रोड्यूस की जाती है, तो उस साउंड के इफेक्ट से बच्चा उस लाउड स्पीकर की तरफ अपना हेड टर्न करता है, अपनी रिफ्लेक्सेस को उसकी तरफ करता है, आई साइट को उस लाउड स्पीकर की तरफ करता है, सो दैट इज फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री। ठीक है, तो बच्चा जिस तरफ आवाज आएगी उस तरफ देखेगा। स्पीच ऑडियोमेट्री क्या होता है, स्पीच ऑडियोमेट्री वी हैव स्टडीड बेसिकली फॉर द रेट्रोकॉक्लियर फंक्शन, हायर सेंटर के पैथोलॉजी। ये दो टाइप की होती है, स्पीच रिसेप्शन थ्रेशोल्ड एंड स्पीच डिस्क्रिमिनेशन स्कोर। स्पीच रिसेप्शन थ्रेशोल्ड में क्या होता है, जनरली कुछ वर्ड्स मिलते जुलते, आर्म चेयर,
ईयर ड्रम, ऐसे वर्ड्स हम बोलेंगे पेशेंट जो है किस थ्रेशोल्ड पे 50% से ज्यादा जो हमने वर्ड्स बोले उनको पहचान पाए, उनको रिपीट कर पाए, जो हमने मिलते जुलते से वर्ड्स बोले 50% ज्यादा किस थ्रेशोल्ड पे पहचानता है, दैट इज स्पीच रिसेप्शन थ्रेशोल्ड। और अदर वर्ड इज स्पीच डिस्क्रिमिनेशन स्कोर, इसमें क्या होगा टिन पिन बिन गिन, ये जो बिल्कुल सेम सी साउंड वाले जो वर्ड्स होते हैं हम इनको पेशेंट के आगे बोलेंगे इनमें से, और चेक करेंगे पेशेंट कितने वर्ड्स को करेक्टली आइडेंटिफाई कर पा रहा है, दैट इज स्पीच डिस्क्रिमिनेशन स्कोर। सो बेसिकली स्पीच ऑडियोमेट्री इज यूज फॉर द रिट्रोकॉक्लियर फंक्शन एग्जामिनेशन। ओके, तो अगर ओए एब्सेंट है तो हो सकता है कोई कॉक्लियर रेट्रोकॉक्लियर पैथोलॉजी है, अगर कोई न्यूबॉर्न बेबी है और नहीं आ रहे तो हम लोग फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री ट्राई कर सकते हैं। तो व्हाट शुड बी द करेक्ट ऑप्शन, ये दोनों दे कैन बी कंबाइंड विद द ओए, सो करेक्ट ऑप्शन इन चारों में अगर आप देखो तो 3 and 4 फ्री फील्ड ऑडियोमेट्री स्पीच ऑडियोमेट्री कैन बी कंबाइंड विद द ओए अगर ओए एब्सेंट है। तो टिम्पेनोमेट्री प्रोटोन ऑडियोमेट्री का देयर इज नो यूज। फोर्थ क्वेश्चन, All of the following are smell perception test except. Now, कुछ questions होते हैं जो हम options देख के ही उनका answer निकाल सकते हैं। पूछा है smell perception के test कौन से हैं? पहला है smell discites, दूसरा है upset. What is the full form? University of Pennsylvania smell identification test. तीसरा है cross culture smell identification. चौथा है secretin test. अब देखो पहले 3 ऑप्शन स्मेल डिस्किट्स में क्या होता है, छोटे छोटे अलग अलग चीजें होती हैं अलग अलग स्मेल वाली, वो पेशेंट को एक किट में दी जाती है ताकि पेशेंट को स्मेल करके बताए कि क्या पैथोलॉजी है। सो अगेन दिस इज फॉर द स्मेल, अपसेट नाम में आ रहा है यूनिवर्सिटी ऑफ पेनिसिल्वेनिया स्मेल आइडेंटिफिकेशन, तो अगेन दिस शुड बी अ टेस्ट फॉर स्मेल। क्रॉस कल्चर स्मेल आइडेंटिफिकेशन, अगेन दिस शुड बी अ टेस्ट फॉर स्मेल। तो तीनों ऑप्शन नाम से ही लग रहा है कि करेक्ट जो है स्मेल के टेस्ट है, तो बचा हुआ ऑप्शन बाई एक्सक्लूजन इज secretin test. Now, what is secretin test? Secretin test is a test to check ciliary function. What we do in secretin? secretin test में क्या होता है, ऐसी secretin tablets होती हैं, उन tablet को या तो हमने grind कर दिया चूरा करके हमने नाक में रखा, ये जो secretin टैबलेट है एंटीरियर एंड अंदर नोज इंफीरियर टर्बिनेट के पास में या जो म्यूकोस होती है वहां पे रखा, और हम लोग उस टाइम को नोट करेंगे कितने टाइम में पेशेंट को उसका टेस्ट आ रहा है। नाक में रखने से धीरे धीरे म्यूकोसिलियरी फंक्शन की वजह से ये जो secretin है डिसॉल्व होके इट विल गो इनटू द नेसोफेरिंक्स, नेसोफेरिंक्स से जाएगी ओरोफेरिंक्स, तो जब फेरिंक्स में जाएगी जब टेस्ट आता है उस टाइम को नोट किया जाता है। तो जनरली क्या होता है, इट इज टू इवेलुएट द सीलियरी फंक्शन by measuring the time taken for a drop of saccharin to be tested in the throat. तो saccharin कितने time से नाक से होते हुए हमें taste आएगा? तो normal time क्या होता है? 10 से 20 minute. क्यों? क्योंकि normal speed जो होती है mucociliary function की, that is 5 to 10 mm. अगर इस normal time से ज़्यादा time हो रहा है, तो हमें लगेगा कि there is some pathology in the ciliary function, like the Carthaginian syndrome, like the cystic fibrosis, जिनमें mucociliary function defective हो जाता है. तो saccharin test is for the ciliary function, not for the smell. Now option number 5, question number 5, the mark structure, ये जो दिखा रखा है mark structure open into which of the following? अब ये डायग्राम में भी डिफरेंट, बट बेसिकली जो एग्जामिनर ने जो भी डायग्राम यूज किया था, बेसिकली द एग्जामिनर वॉज इंडिकेटिंग अबाउट द स्फिनोइड साइनस। आप देखो ये जो ग्रीन कलर का मार्क किया गया है, दिस इज बेसिकली स्फिनोइड साइनस। So this is sphenoid sinus. Now we all know sinus कहाँ का drain करते हैं? Inferior meatus में क्या drain कर रहा है? Nasolacrimal duct. Nasolacrimal duct जो inferior meatus ही नीचे वाला दिख रहा है, इस meatus में around 1.25 centimeter behind anterior end of inferior turbinate. Okay, so 1.25 centimeter behind inferior behind anterior end of inferior turbinate. So inferior meatus, what is draining is nasolacrimal duct. Middle meatus में हमने पढ़ा था anterior group of sinus होता है like maxillary sinus, frontal sinus,
एंटीरियर इथमोइडल साइनस. सो मिडल मीटस में एंटीरियर ग्रोथ में क्या क्या आ गया, मैक्सिलरी फ्रंटल और एंटीरियर इथमोइडल. सुपीरियर मीटस में क्या ड्रेन कर रहा था, पोस्टीरियर इथमोइडल. और जो स्फिनॉइड साइनस है दैट इज ड्रेनिंग इनटू स्फिनॉइडो इथमोइडल रिसेस. सो इस ऑप्शन में जो स्फिनॉइड साइनस को मार्क किया गया है दैट विल ड्रेन इनटू स्फिनोइथमोइडल रिसेस. ओके, सो करेक्ट आंसर है स्फिनोइथमोइडल रिसेस. स्फिनोइथमोइडल रिसेस में स्फिनॉइड साइनस ड्रेन कर रहा है. सुपीरियर मीटस में पोस्टीरियर इथमोइडल सेल, मिडल मीटस में मैक्सिलरी साइनस, फ्रंटल साइनस एंड एंटीरियर इथमोइडल सेल, और इंफीरियर मीटस में नेसो लैक्रिमल डक्ट. वेरी इजी. नाउ सिक्स्थ क्वेश्चन इज पेशेंट विद नेजल डिफॉर्मिटी कम ऑन एग्जामिनेशन देयर. On examination, there was septal perforation. एक पेशेंट आया जिसको कोई एक्सटर्नल डिफॉर्मिटी है, एक्सटर्नल डिफॉर्मिटी, नेजल डिफॉर्मिटी. इट कैन बी सैडल नोज, कोई भी एक्सटर्नल डिफॉर्मिटी है कोई पैथोलॉजी के कारण. जब हमने उसको एग्जामिन किया, सो पेशेंट वॉज हैविंग septal perforation. सो मोस्ट लाइकली डायग्नोसिस इज. नाउ लुक आउट एट द ऑप्शंस. ये चारों ही डिजीज में septal perforation होता है. सो एक जो पॉइंट एग्जामिनर ने पूछा कि विच वन इज कॉजिंग septal perforation, सो चारों ही डिजीज है septal perforation करती है. नाउ व्हाट इज द एड ऑन थिंग, नेजल डिफॉर्मिटी किसमें होता है. नाउ लुक आउट एट द ऑल द ऑप्शंस. हमने पढ़ा है वेगनस ग्रेवुलोमाटोस और सिफिलिस, ये बोनीस प्लस कार्टिलेजिनस दोनों पार्ट में septal perforation करते हैं. ओके, और लेट स्टेज में वेगनस ग्रेवुलोमाटोस और सिफिलिस अगर अनडायग्नोस्ड रह गए, अनट्रीटेड रह गए, दे मे कॉज नेजल डिफॉर्मिटी, एक्सटर्नल नोज डिफॉर्मिटी इन लेटर स्टेज. टीबी इज डूइंग द कार्टिलेजिनस septal perforation. ऑल द डिजीजेस आर कॉजिंग septal perforation in cartilaginous part of septum except two disease, that is syphilis and vaginous granulomatosis, which can also do perforation in the bony septum. Now isme pucha hai ki septal perforation ke sath nasal deformity ke sath aaya to most likely diagnosis kya hai. Now there is one disease which is known as natural killer cell lymphoma. So this is a disease which is very aggressive. बहुत ही aggressive होता है, locally invasive lymphoma होता है. कोई भी तरह का lymphoma या जो tumor type के disease होता है हमेशा वो deformity ज्यादा करते हैं. तो ये फंडा है, ठीक है. Since it is a lymphoma natural killer cell जो कि अपने आप में बहुत aggressive है, तो ये जो disease है ये बहुत ही short period में, in very short period, because of its aggressive nature, it will do perforation plus deformity. So the correct answer among all the options are natural killer cell lymphoma, and the reason being charo hi disease septal perforation karte hain, lekin natural killer cell lymphoma is very aggressive. When very short time, it may do the saddle nose deformity or nasal deformity. Ye pura nasal bridge ko hi hila dega, bridge ko hi gira dega. To itna aggressive hota hai ki jaldi se nasal deformity karta hai. To patient jab tak OPD mein aata hai, that may come up with the septal perforation and nasal deformity. Generally syphilis or venous granulomatosis के जो पेशेंट हैं, वो जब आते हैं तब तक परफोरेशन हो सकता है, पर डिफॉर्मिटी जाने से पहले उनका ट्रीटमेंट शुरू हो जाता है. जब तक एक्सटर्नल और डिफॉर्मिटी होगी उससे पहले वो ओपीडी में विजिट कर चुके होते हैं और ट्रीटमेंट स्टार्ट हो जाता है. तो वो बहुत लेट स्टेज में डिफॉर्मिटी प्रेजेंट करते हैं, जबकि एनकेल लिम्फोमा विल प्रेजेंट इन अर्ली स्टेज. सो दैट्स अ रीजन व्हाई द करेक्ट आंसर इज द नेचुरल किलर सेल लिम्फोमा, व्हिच मे कॉज इन रैपिड एंड शॉर्ट पीरियड सेप्टल परफोरेशन विद द नेजल डिफॉर्मिटी. Now, question number 7. A foreign body entry in the laryngeal inlet prevented by cuff reflex. This cuff reflex is sluggish in alcohol ingestion and some other condition. Which nerves are likely injured or damaged?
सो बेसिकली एग्जामिनर ने क्या पूछा है कि कफ रिफ्लेक्स किस नर्व की वजह से हैम्पर होगा, मतलब विच इज द नर्व विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कफ रिफ्लेक्स। ओके, अब सपोज ये मेरा लैरिंग्स है, थायरॉइड कार्टिलेज, क्रिकोइड कार्टिलेज, ये मेरे ट्रू वोकल कॉर्ड्स है और ये मेरे फॉल्स वोकल कॉर्ड्स है। ओके, ये हमारा बेसिकली लैरिंजियल इनलेट की अगर हम बात करें तो लैरिंजियल इनलेट जो होता है बेसिकली ये पार्ट हो गया। ओके, नाउ सबसे पहले एनाटॉमी के कुछ मेन बातें डिस्कस कर लेते हैं। ये वोकल कॉर्ड्स का लेवल है, बिलो द लेवल ऑफ वोकल कॉर्ड रिकरेंट लैरिंजियल नर्व इज सप्लाई, अबाउट द लेवल ऑफ वोकल कॉर्ड सुपीरियर लैरिंजियल नर्व इज सप्लाई। क्लियर, वोकल कॉर्ड के नीचे वाले लेवल पे रिकरेंट लैरिंजियल नर्व क्या सप्लाई कर रही है, सेंसरी और मोटर दोनों कर रही है। वोकल कॉर्ड्स के लेवल के ऊपर जो सुपीरियर लैरिंजियल नर्व है इसके अंदर दो ब्रांचेस होती है, इंटरनल लैरिंजियल नर्व और एक्सटर्नल लैरिंजियल नर्व। ये जो इंटरनल लैरिंजियल नर्व है इट इज द सेंसरी सप्लाई, सो दिस इंटरनल लैरिंजियल नर्व इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कफ रिफ्लेक्स। अंडरस्टूड, वोकल कॉर्ड का जो लैरिंजियल इनलेट है जो कि हमने येलो कलर में हाईलाइट किया है, यहां जो सेंसरी सप्लाई है अबाउट द लेवल ऑफ द वोकल कॉर्ड दैट इज बाय द इंटरनल लैरिंजियल नर्व व्हिच इज नथिंग बट एन सेंसरी ब्रांच ऑफ सुपीरियर लैरिंजियल नर्व एंड दिस इज द नर्व व्हिच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कफ रिफ्लेक्स। एक्सटर्नल लैरिंजियल नर्व है, इट इज सप्लाइंग द क्रिकोथायरॉइड मसल जो कि टेंसर मसल होती है वोकल कॉर्ड्स की। सो एक्सटर्नल ब्रांचेस है मोटर ब्रांच, इंटरनल ब्रांच है सेंसरी ब्रांच। नाउ बेसिकली एग्जामिनर ने क्वेश्चन में पूछा है कि कौन सी नर्व है विच इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द कफ रिफ्लेक्स, तो करेक्ट आंसर इज इंटरनल लैरिंजियल नर्व विच इज ए ब्रांच ऑफ सुपीरियर लैरिंजियल नर्व विच इज अगेन ए ब्रांच ऑफ टेंथ क्रेनियल नर्व। ओके, अगर बिलो द वोकल कॉर्ड्स का कोई क्वेश्चन होता देन आंसर शुड बी रिकरेंट लैरिंजियल, बट अबाउट द वोकल कॉर्ड कफ रिफ्लेक्स इज बाय द सेंसरी न्यूरल लैरिंजियल By the superior laryngeal nerve की internal branch, that is internal laryngeal nerve. और अगर superior laryngeal nerve में injury होती है, that is the reason aspiration के chance बढ़ जाते हैं क्योंकि patient का cough reflex sluggish हो जाता है। Clear? Question number 8. Jugular foramen is damaged, leads to loss of taste sensation on anterior 2/3 of tongue, loss of sensation on posterior 1/3 of tongue, loss of sensory supply sensation from the anterior 2/3 of the tongue, loss of taste sensation and sensory from the anterior 2/3 of the tongue. अब basically सबसे पहले tongue का diagram बना लेते हैं। ये हमारे circumvallate papilla है, ये anterior 2/3, ये posterior 1/3. Now anterior 2/3 जो टंग है उसकी सेंसरी सप्लाई किससे होती है, बाय द लिंगुअल नर्व। सेंसरी सप्लाई बाय द लिंगुअल नर्व व्हिच इज द फिफ्थ क्रेनियल नर्व। एंटीरियर 2/3 के जो टेस्ट सेंसेशन है सोमेटिक सेंस सोमेटोसेंसरी सप्लाई व्हिच इज बाय द कॉर्डा टिम्पानी। कॉर्डा इज ए ब्रांच ऑफ सेवेंथ क्रेनियल नर्व दैट इज द फेशियल नर्व। So anterior part of the tongue is supplied sensory by the lingual nerve which is a branch of fifth nerve, taste sensation by the seventh nerve. अगर हम posterior की बात करें, ये जो posterior half है basically, so this is being supplied by ninth cranial nerve that is the glossopharyngeal nerve. Clear? और ये ग्लोसोफेरिंजियल यहां पे सेंसरी और टेस्ट दोनों को सप्लाई कर रहा है। नाउ अगर जुगुलर फोरामेन को डैमेज होगा तो फोरामेन से क्या क्या पास हो रहा था, जुगुलर फोरामेन से नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ क्रेनियल नर्व। ओके, नाइन्थ नर्व इज व्हाट, ग्लोसोफेरिंजियल। तो बेसिकली पूछा है ग्लोसोफेरिंजियल नर्व को इंजरी होगी तो क्या होगा, ग्लोसोफेरिंजियल सप्लाइंग पोस्टीरियर 1/3 ऑफ द टंग, तो ग्लोसोफेरिंजियल को अगर इंजरी होगी तो लॉस ऑफ सेंसेशन फ्रॉम द
पोस्टीरियर वन थर्ड ऑफ द टर्म, रेस्ट ऑल द ऑप्शन एंटीरियर टू थर्ड की बात करें वहां पर ग्लोसोफेरिंजियल का कोई फंक्शन ही नहीं है. सो जुगुलर फोरामेन के डैमेज होगा तो ग्लोसोफेरिंजियल नर्व विल बी इंजर्ड, दैट विल लीड टू लॉस ऑफ सेंसेशन ऑफ द पोस्टीरियर वन थर्ड ऑफ द टर्म. क्लियर. नाउ नाइन्थ क्वेश्चन. इस क्वेश्चन में पूछा है पेशेंट इज नॉट एबल टू हियर प्रॉपरली फ्रॉम द लेफ्ट ईयर. एक ऑडियोग्राम हमें दे दिया और ये बोला कि लेफ्ट ईयर से प्रॉपरली नहीं सुन रहा है, राइट ईयर से प्रॉपरली सुन रहा है. अब लुक एट द डायग्राम, व्हाट विल बी द फाइंडिंग ऑफ रिनीज एंड वेबोस टेस्ट एंड विच ईयर इज आस्क्ड. ओके, इन विच ईयर. तो बेसिकली हमें क्या बोला है कि पेशेंट है जिसको लेफ्ट ईयर से कम सुनाई देता है उसकी ऑडियोमेट्री, तो वहां पर रिनीज और वेबोस की फाइंडिंग क्या होगी. अब देखो सबसे पहले जो है रेड कलर जो है दैट इज शोइंग द राइट ईयर. क्लियर. रेड अगर मैं देखूं यहां पे तो रेड कलर जो है, जो रेड के राउंड के जो डॉट्स आ रहे हैं दे आर इन द नॉर्मल रेंज. सपोज अगर मैं 22-25 डेसिबल तक की जो नॉर्मल रेंज हम लेते हैं वहां तक हम जाएं तो रेड में जो है सर्कल एसी और बीसी दोनों ही नॉर्मल रेंज में आ रहे. सो राइट हियर में जो हियरिंग अबाउट लुकिंग एट दिस ऑडियोमेट्री जो कि रेड कलर से डिनोट किया है, इट इज नॉर्मल. एसी बीसी दोनों का ही नॉर्मल रेंज में आ रहे हैं. सो राइट ईयर इज नॉर्मल. इसका मतलब राइट ईयर में क्या होगा, नॉर्मल में रिनीज पॉजिटिव होता है और वेबर्स क्या होगा, जिस साइड नॉर्मल हियरिंग है तो वेबर्स राइट ईयर में ही जाएगा. वेबर्स टुवर्ड्स राइट ईयर. नाउ लुक एट द लेफ्ट ईयर. लेफ्ट ईयर में आप देखो डाउन स्लोपिंग ग्राफ है, एसी बीसी दोनों ही जो नॉर्मल रेंज है उससे डाउन जा रहे हैं और दोनों जो है एसी और बीसी दोनों लाइन में देर इज नो गैप. लेफ्ट ईयर की हम बात कर रहे हैं, एसी बीसी में कोई गैप नहीं है. इसका मतलब है लेफ्ट ईयर इज शोइंग लेफ्ट एसएनएचएल. क्लियर. लेफ्ट ईयर का डाउन स्लोपिंग ग्राफ है विच इज शोइंग लेफ्ट एसएनएचएल. अब लेफ्ट ईयर में अगर एसएनएचएल सेंसिबल हियरिंग लॉस है तो रिनीज क्या होगा, एसएनएचएल में रिनीज इज पॉजिटिव. वेबर्स जो है चूंकि लेफ्ट में एसएनएचएल लॉस है तो वेबर्स किस तरफ लेटरलाइज होगा, राइट साइड में. एसएनएचएल में वेबर्स टेस्ट जो नॉर्मल हियरिंग वाला ईयर है वहां लेटरलाइज होगा, कंडक्टिव हियरिंग लॉस में सेम साइड होता है. तो चूंकि इस ऑडियोमेट्री में लेफ्ट ईयर जो है विच इज शोइंग द लेफ्ट एसएनएचएल तो रिनीज विल बी पॉजिटिव एंड वेबर्स इज राइट साइड. तो इस ऑडियोमेट्री में इस पेशेंट में रिनीज और वेबर्स टेस्ट की क्या फाइंडिंग रहेंगी. तो ये ऑप्शंस देखो आप, चार ऑप्शंस. नाउ लुक एट द ऑप्शंस. लेफ्ट रिनी नेगेटिव, वेबर्स लेटरलाइज टू राइट ईयर. लेफ्ट रिनी नेगेटिव है क्या, नहीं है. रिनीज तो दोनों में ही पॉजिटिव है तो दिस इज इनकरेक्ट ऑप्शन. ऑप्शन नंबर बी, लेफ्ट रिनी पॉजिटिव. लेफ्ट रिनी इज पॉजिटिव, यस. वेबर्स इज लेटरलाइज टू लेफ्ट ईयर, नो. वेबर्स इज लेटरलाइज टू राइट ईयर दोनों तरफ, अगेन दिस इज रॉन्ग ऑप्शन. ऑप्शन नंबर सी, राइट रिनी इज पॉजिटिव, यस. वेबर्स लेटरलाइज टू लेफ्ट ईयर, no. Weber's is lateralized to right ear. Again, this option is incorrect. Correct answer is now option number D, which says right renis is positive because right में normal hearing है and Weber's is lateralized to right ear. Yes, क्योंकि right में normal hearing है. So option number D is the correct answer. कुछ नहीं है, बिल्कुल simple सा है, बस थोड़ा घुमा के पूछ लियो. Okay. Now last question. A child presented with hearing loss. एक बच्चा है जिसमें हियरिंग लॉस है. ऑन एग्जामिनेशन देयर इज हाई आर्च पैलेट विद क्राउडिंग ऑफ अपर टीथ. सपोज ये बच्चा है, इसकी आंखें, इसकी पैलेट हाई आर्च्ड है विद क्राउडिंग ऑफ टीथ. सो बेसिकली हमें कहां सुनते थे, हाई आर्च पैलेट विद क्राउडिंग ऑफ टीथ विद हियरिंग लॉस. सो एग्जामिनर कहीं ना कहीं एडिनोइड फेसेस की बात कर रहा है. एडिनोइड फेसेस के क्या फीचर थे, डल इलोंगेटेड एक्सप्रेशनलेस फेस with crowding of teeth, with high arch palate, with serous otitis media, okay? कई सारे changes आते थे, open mouth, mouth breathing is present, okay? So crowding of teeth, high arch palate is suggesting towards adenoid phases. Now tympanometry was done, which was showing the image. This image was being shown in tympanometry. So which of the following surgeries may be required?
तो एग्जामिनर ने क्लिनिकल सिनेरियो प्रेजेंट कर दिया, पूछा क्या सर्जरी होगी। तो सबसे पहले वी हैव टू कम ओवर ए डायग्नोसिस की बीमारी क्या है, पहले ये तो पता करें डायग्नोसिस क्या है। तो हाई आर्च पैलेट क्लाउडिंग ऑफ अपर टीथ विद द हियरिंग लॉस, दे आर शोइंग द एडेनोइड फेसेस व्हिच इज शोइंग द सीरस ओटाइटिस मीडिया। पेशेंट इज हैविंग दिस ग्राफ टाइप ए फ्लैट ग्राफ व्हिच इज ए बी टाइप ऑफ ग्राफ व्हिच इज आल्सो नोन एज फ्लैट ग्राफ व्हिच इज अ टिपिकल फीचर ऑफ सीरस ओटाइटिस मीडिया। क्या होता है टिम्पेनोमेट्री में, सपोज इस तरह से हम लेते हैं, एक्स एक्सिस पे हमने प्रेशर ले लिया प्लस 100 प्लस 200 माइनस 100 प्लस माइनस 200 और यहां पर हम लेते हैं कॉम्प्लायंस 1 2 कॉम्प्लायंस। ओके, अब क्या होता है नॉर्मल जो टिम्पेनोग्राम होता है वो ऐसा होता है, प्रेशर नॉर्मल होता है पीक लेवल 1 तक होती है, ठीक है। एक होता है एडी टाइप का कर्व जिसमें कॉम्प्लायंस बढ़ जाता है, प्रेशर सही रहता है। एक होता है जिसमें ऑटोस्क्लेरोसिस एएस टाइप का कर्व जिसमें मोबिलिटी कम हो जाती है तो कॉम्प्लायंस कम हो जाता है। एक ग्राफ्ट होता है जिसमें नेगेटिव प्रेशर होता है, कॉम्प्लायंस की रेंज तो सेम रहती है बट नेगेटिव प्रेशर में आ जाता है, सो इट इज सी टाइप ऑफ कर्व व्हिच इज शोइंग द नेगेटिव प्रेशर। एंड लास्टली जो एक कर्व होता है दैट इज बी टाइप ऑफ कर्व जो कि फ्लैट कर्व होता है which is typically present in serous otitis media जिसमें fluid बढ़ जाता है। So serous otitis media can be a feature of adenoid facies। So basically examiner ने वो describe किया बच्चा, the baby was actually suffering from the adenoids। Patient को adenoid enlarged थे, उसकी वजह से crowding of teeth हुआ, high arch palate हुआ, serous otitis media हुआ, तो flat curve आया और patient को hearing loss हुआ, that is conductive hearing loss patient में आया। Now what is the treatment of adenoid hypertrophy with conductive hearing loss or serous otitis media? So diagnosis क्या बना? Adenoid hypertrophy with serous otitis media. So this is the diagnosis. Clear? So adenoid hypertrophy with serous otitis media का treatment क्या होगा? Treatment of choice. It is grommet insertion with adenoidectomy. अगर adenoid enlarged है तो हमें adenoids को भी remove करना पड़ेगा, meningotomy करके grommet को insert करना पड़ेगा। एक option यहाँ पे type A भी है, meningotomy with grommet insertion. This can also be the answer, but हमें underlying pathology को भी treat करना है। सिर्फ grommet insertion से सिर्फ serous otitis media would be treated. So underlying pathology is adenoid hypertrophy which should be treated. So we will do grommet insertion with adenoidectomy. That's all.